सो गाइस हेलमेट पहन लिया है भाई। ये हेलमेट में विजिबिलिटी बहुत कम रहती है यार, पता नहीं क्यों। चलो अब एक बार बाइक निकाल लेते हैं। ओह शिट, धूल आके साफ करूँगा। कॉल आ रहा है किसी का? हाँ ठीक है, निकल गया रास्ते में है क्या? या चल वो पूछ रहे थे कि तुझे ब्रेक बुक का ही खाना है। हाँ, और कहाँ का? ठीक है ठीक है ठीक है इसका खाना तो ठीक है। ओके। मैंने इसकी दोस्त भी लगा दिया ना कार्ड, तो वो भी दे दिया पैनकेक और वॉफल्स वगैरह। अच्छा अच्छा, हाँ चलो उससे खा लेंगे, बेक बुक से पैक करा के ले जाऊँगा। चल ठीक है, फिर ऐसे कर लियो। ओके, लोकेशन बता दो। लोकेशन भेजता हूँ चल तुझे। अरे नाम बता दो, मैप पे डालूंगा। अबे तुझे अच्छा नाम बता दूँ? हाँ मैप पे डाल। शाद गार्डन मेट्रो पे आ जा, वहाँ से ले लेंगे तुझे। मैं तो बाइक पे ही हूँ। हाँ हाँ मैं कह रहा हूँ, अबे मेट्रो से आ जा, वो मेट्रो के पास से ही पड़ेगा। अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, ओके आ रहा हूँ। हाँ, ठीक है ठीक है। तो गाइस कॉल आया था, अब देखेंगे। मेरे को लग रहा है कैमरा एंगल ठीक ही आ रहा है, तो चिल्ला चिल्ला के बात करेंगे भाई, क्योंकि माइक में आवाज़ नहीं आती चिल्लाए बिना। तो भाई अब चल दिए हम फुल पैक होके भाई, गाड़ी परफॉर्मेंस मोड पे लगा दी है। बढ़िया राइड होगी भाई ये वाली। जल्दी साइड मिरर्स में इंस्टॉल कर लेंगे, उसके बाद तो और 4 साल लग जाएंगे। अभी सिविल लाइन्स एरिया पे है, सिविल लाइन्स एरिया पे नहीं, मतलब उस पर आएंगे। सिविल लाइन्स तो डिस्ट्रिक्ट है ये भाई। क्या बताऊँ, एक अंकल लेफ्ट में ऐसे पागलों की तरह चल रहे थे, राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट। दारू पी रखी है भाई ये दिन के टाइम पे, और राइट से कार आ रही थी। अब भाई उनके ऊपर बाइक चढ़ जाती, इससे अच्छा मैंने भाई राइट देके बचा ही दिया उन्हें, लेकिन मेरे साइलेंसर पे क्रैश आ गया। रिकॉर्ड ही कर लेता, मैं पकड़ता साधु को, गाड़ी वाले का बम्पर निकल गया। ओह मेरा दिन को बेकार जाता है। नजर लगा दी किसी ने बाइक पे क्रैच आ गया। ओह गॉड, अब देखो ना राइट में जगह देनी होती है नहीं। मतलब ज़्यादा कुछ हुआ नहीं, ठीक है, मगर भाई साइलेंसर पे स्क्रैचेस क्यों, जब मैंने कुछ करा ही नहीं, स्लो स्पीड पे था, ग्रीन लाइट होने पे निकल रहा हूँ। फिर रेड लाइट भाई, क्या है यार ये ट्रैफिक ना, आगे की जान तो यही दे रखी है। मत ले भाई, लेफ्ट में हॉर्न दे रहा हूँ पूरा, मत ले लेफ्ट में, मत ले। दिमाग खराब करते हैं यार ये, अरे लेफ्ट में दिया जा रहा है, हॉर्न दे दिया उसके बाद। गाइस ये जो भी हुआ है ना बाइक के साथ, ये देखो, ये देख लो पूरा का पूरा स्क्रैच जो हुआ है, इसमें वैसे मेरी गलती भी है, और गलती कैसे है मेरी वो मैं बताता हूँ। ये जो नया हेलमेट है ना, इसमें विजिबिलिटी कम है, तो अब ये जो होती है ना बाइक पे, मतलब ये कुछ भी हो जाता है रोड पे, इंडियन रोड पे, इट्स नॉट फॉर द बिगिनर्स। तो जो पहले वाला हेलमेट था उससे मेरा थोड़ा विजन ज़्यादा था, अब इस वाले पे कम है, तो ऐसी मिस हैपनिंग्स होती है, तो मैं अपने आप को बचा नहीं पाता। अभी मेरे पे दूसरा हेलमेट होता तो मैं बचा लेता अपने आप को, मगर प्रोटेक्शन भी चाहिए। फिर ये विजन ब्लॉक हो रहा है बहुत ज़्यादा। फॉग वाइजर में जो फॉग फिल्म है ना, मैं बस उसी से देख पा रहा हूँ। सर्दियों के डिसएडवांटेज ये राइडर्स के लिए, थोड़ा धीरे धीरे अडेप्ट करूँगा, हेलमेट के साथ हो जाएगा ठीक है। भी इट्स गुड, सारी चीज़ों का लेसन की तरह लेना चाहिए। ये साइलेंसर के स्क्रैच गया वो तो हो जाएगा, साइलेंसर ही चेंज करा लूँगा भाई, एग्जॉस्ट ही चेंज करा लूँगा, एग्जॉस्ट रूट अच्छा आ जाएगा। और इट्स अ साइन एक्चुअली।
देहरादून थोड़ी ना जाना है, हरिद्वार देहरादून कहाँ से आ गया ये, अभी तो जाके आया था भाई। अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, राइट में नीचे से गीता कॉलोनी उससे, आज गीता कॉलोनी के लिए गीता कॉलोनी जाएंगे। इतना भयंकर आवाज कैसे आ रहा था उनको भाई। देखो ये जो ब्लॉग बनेगा जाते हुए कहीं बनेगा, आते तक भाई गोप्रो की बैटरी की बस की नहीं है इतनी, फिर से बना पाए यार। जो रास्ता था उसी से चला जाते यार, पता नहीं क्या है। गूगल मैप तो एकदम फालतू, गूगल मैप नहीं है, गूगल मैप तो एक बार ये ठीक है, ये रॉयल एनफील्ड का घटिया मैप ऐप है भाई। गूगल मैप को यूज़ कर लेते, पता नहीं इसमें फालतू में यूज़ करनी होती है क्या भाई। अपाचे वाला निकाले जा रहा है। हाँ भाई ब्रेक मार दिए, खुश है। गाइस देखो इसमें बैटरी तो बची नहीं है, जितनी बची है उससे रिकॉर्ड कर लेता हूँ भाई। गलती कर दी भाई, वहीं पर आ जाता जहाँ पर दोस्त थे, दोस्त नहीं सॉरी, वहीं पर चला जाता जहाँ पर मैं जा रहा था पहले, और इन्हें वहीं बुला लेता। पता नहीं इनकी दोस्त का वो जो भी उसने बिजनेस स्टार्ट किया उसके चक्कर में क्या बाइक कैसे की तैसे करवानी पड़ गई। यहाँ पे पहले से लोकेशन देते एकदम लैंडमार्क की। ये मिसमैनेजमेंट है भाई, MBA करो सारे के सारे, स्किल ज़रूरी है भाई सीखना। अब पता नहीं कहाँ है वो साग जो भी लगाते हैं भाई उनको, भाई तो हैवी मार्केट है वैसे देखा जाए तो। जाम तो नहीं है शायद, इस तरफ से बोल रहा होगा।